डॉक्टर काजी अंसली है। विंटर्स एंड कफ का सीज़न चल रहा है और कफ के ऊपर मैं 20 रेमेडीज़ पहले बता चुका हूँ। आज है अमोनियम कार्ब। अमोनियम कार्ब एक ऐसी रेमेडी है जिसके अंदर बच्चे को म्यूकस जमा रहता है नॉस्ट्रिल्स के अंदर और इरिटेशन होती है, वो उसको रब करता रहता है। इवन के समटाइम उसमें खून भी निकल आता है, नोज़ ब्लॉक रहता है म्यूकस से, और जो स्कैंटी होता है बड़ा जम जाता है म्यूकस, और चेस्ट में कंजेशन रहती है, पल्मोनरी एडिमा हो, पल्मोनरी एफ्यूजन हो, नमोनिया हो जाए, ब्रोंकाइटिस हो जाए, विद फीवर हो जाए, और चलने से 2 कदम असेंडिंग यानी चढ़ाई चढ़ने से 2 कदम चलने पर भी सांप का सांस फूल जाए, और रात को 3 बजे खांसी तंग करे उठा दे, और जो म्यूकस है वो थोड़ा हार्ड स्टिकी रहे, तो अमोनियम कार्ब रेमेडी है। ये आपकी कफ भी ठीक कर देगी, इनलार्ज टॉन्सिल भी ठीक कर देगी, नमोनिया और चेस्ट इन्फेक्शन भी ठीक कर देगी। तो इस रेमेडी को 30 पोटेंसी में सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल कीजिए, इंशाल्लाह फ़ायदा होगा।